हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल शिखा का संसार। तो फ्रेंड्स, आज हमारा जो है हेयर क्रैकिंग और नेक क्रैकिंग का वीडियो लेके आई हूँ मैं। रिक्वेस्ट आया है तो आइए देखते हैं कि कैसे करते हैं। और लाइक नहीं किया है तो लाइक कर देना, चैनल के लिए न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लेना। देखते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए बालों को दो भाग में हम डिवाइड करेंगे। ऐसे करके इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे हेयर क्रैकिंग के लिए। और बताइएगा अच्छा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जैसे भी आ रहा है मैं कर रही हूँ, रिक्वेस्ट पे आप लोगों की। तो यहाँ पे मैंने भागों को डिवाइड कर लिया है और यहाँ पे थोड़ा सा हेयर लेंगे और इसके बाद थोड़ा तो लगेगा ही फ्रेंड्स। तो ये कर रहे हैं तो इनको थोड़ा थोड़ा लग रहा है। ये हेयर क्रैकिंग का वीडियो है तो इसमें लगेगा ही ऐसे। तो फ्रेंड्स, अब इधर भी करेंगे हम। एक फ्रेंड की रिक्वेस्ट आई थी तो उसी पे मैंने किया है। तो बताइएगा जिनकी रिक्वेस्ट है उनको अच्छा लगा वीडियो या नहीं। अभी नेक क्रैकिंग भी करेंगे इसके साथ। इसको पूरे सर में करेंगे।
क्यों, अच्छा लग रहा है? बस तो फ्रेंड्स, यहाँ पे अब हम बालों को अच्छे से मसाज करेंगे और तेल लगा के। जूड़ा लगाने के लिए लाई हो नहीं? तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम अब हेयर ट्रैकिंग करेंगे, वो नेक ट्रैकिंग करेंगे। उसके लिए फ्रेंड्स, आपने देखा मैंने नेक क्रैकिंग कैसे की। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज ईमानदारी से लाइक कर देना और चैनल को नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और अभी मालिश करेंगे थोड़ी और यहाँ पे गले की।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने हेयर ट्रैकिंग की और नेक ट्रैकिंग भी की। अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।